अरे थैंक यू। मेरा वॉलेट गिर गया था, भाई साहब ने उठा के दिलवा दिया, बहुत अच्छा लगा। इसका इंजन ऑयल ना बिल्कुल ख़त्म हो गया यार, देख लो 1 साल हो गया। बट गाड़ी का भाई स्मोक देखो कितना ज़्यादा है भाई, इतना पॉल्यूशन। एक तो ऐसे ही बेगूसराय में ज़्यादा मत लगाओ, इंजन यहीं पे सीज कर जाएगी। तो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय चैनल मौसम व्लॉग्स। तो कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली, आई होप सब बढ़िया ही होंगे। तो गाइज फिलहाल अभी मैं जा रहा हूँ, इसका कुछ सर्विस वगैरह करवाना है, इंजन ऑयल वगैरह चेंज करवाएंगे। और अभी मैंने ब्लॉग वगैरह रिकॉर्ड किया था जितना भी, सारा यार फिर से वेस्ट हो गया। रिकॉर्ड स्टार्ट ही नहीं किया मैं, शायद इसके बटन में कोई दिक्कत आ रहा है। और अभी अपना रमजान का 30 डेज का मिनी ब्लॉग चैलेंज भी चल रहा है, तो जिसकी वजह से कोई थोड़ा सा अपना ब्लॉगिंग वगैरह लेट आ जाता है। अभी रास्ते में मिल गया है अपना दोस्त इम्तियाज, जो कि अपना भी वीडियोस वगैरह शूट करवाने जा रहा है। कोई बात नहीं है गाइस, कटिंग वगैरह लीन वगैरह तो अपना बाएं हाथ का खेल है, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है भाई। रिएक्शन चेक आउट करो गाइस आप लोग, रिएक्शन फुल रिएक्शन मिल रहा है यहाँ पे, गजब का रिएक्शन मिलेगा। स्कूल वगैरह के पास तो मिल जाता है अच्छा खासा रिएक्शन। 10 साल पहले मैं भी इसी स्कूल में पढ़ा करता था। आज 10 साल हो गए मुझे ये स्कूल छोड़े हुए, समझ रहे हो आप लोग। 10 साल हो गए छोड़े हुए मुझे स्कूल। इन लोगों को देख के ना यार अपना भी वही दिन याद आ जाता है यार, जब भी मैं भी इस स्कूल में पढ़ा लिखा करता था। आज भी ड्रेस का कलर चेंज नहीं हुआ है, आज भी ड्रेस का कलर वही है। वो सब दिन याद आते हैं तो आज अफसोस होता है भाई। जब कोई स्कूल में होते हैं, कॉलेज में होते हैं, सोचते हैं कब ख़त्म होगा। जब वो सब वक्त निकल जाता है तो वापस से वही दिन याद आते हैं कि यार वही दिन बेस्ट था। बीता हुआ कल कभी वापस नहीं आ सकता, ये हकीकत है। क्रॉसिंग वगैरह तो अब खुल गया है, अब निकलेंगे यहाँ से, अब निकलेंगे फटाफट से, क्योंकि यार ज़्यादा लेट वगैरह करना, समझ रहे हो, मज़ा नहीं आता। और ज़्यादा ट्रैफिक में अलग मज़ा है यार। अभी तो गाड़ी स्किड कर गई थी अपनी। लोग ना यार सिर्फ बड़े बड़े यूट्यूबरों का पूरा वीडियो देखते हैं, मगर हम लोगों को कौन देखेगा यार। अरे थैंक यू। मेरा वॉलेट गिर गया था, भाई साहब ने उठा के दिलवा दिया, बहुत अच्छा लगा। अरे हेलमेट में सुना नहीं दिया होगा। अच्छा जी, चलो। हाँ, सब देखो सब अपना ही लोग हैं। मेरा वॉलेट गिर गया था, आज भी अच्छे लोग होते हैं, ये चीज़ मुझे बहुत अच्छा लगा। इसमें कुछ पैसा वगैरह भी था, बहुत सारा डॉक्यूमेंटेशन वगैरह भी था। तो आज भी यार ऐसे लोग मिलते हैं ना, मुझे बहुत दिल से मज़ा आ गया यार। मेरा वॉलेट गिर गया था, समझ रहे हो आप लोग। भाई को दिल से थैंक यू यार, दिल से थैंक यू। अब इसको ना मैं फ्रंट वाले पॉकेट रख लूँगा। मेरे वॉलेट के साथ ना 2 बार कांड हो चुका है। चलो पैसे की उतनी बात नहीं है, मगर यार कुछ डॉक्यूमेंटेशन वगैरह होता है ना, वो चला जाता है ना भाई, वापस लाने में बहुत प्रॉब्लम होता है। इसमें पैन, आधार, वोटर ID कार्ड, हर चीज़ होता है, DL वगैरह, ये सब हमेशा साथ में लेके चलना पड़ता है गाइज। अच्छा साइड हो जाओ। ओहो मज़ा आ जाता है यार ऐसी राइड वगैरह करके। अगर सुनो है ज़्यादा लेट होगा ना, हर महादेव चौक सीधी आना, देखो बता रहे कहाँ पे। चलो इम्तियाज को यहीं पे छोड़ दिया है, यहाँ पे अपना शूट वगैरह करेगा और मैं चल दूंगा इसका इंजन ऑयल चेंज करवाने। क्योंकि यार मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं दिक्कत हो रहा है, गाड़ी में कोई ना कोई दिक्कत आ रही है, ऐसा फील हो रहा है मुझे। तो अभी इसका इंजन ऑयल वगैरह चेंज करवाया जाएगा। मोबिल चेंज करवाया दो, इधर लगा दियो आगे में। बाहर नन करवाया, वही चीज़ है, पूछ लिए। फाइनली आ चुके हैं अपने बाबा के, अभी यहीं पे इसका इंजन ऑयल वगैरह चेंज करवाएंगे। देखते हैं कि कितना वक्त लगता है, क्या लगता है। आई होप जल्दी हो जाए, काफ़ी टाइम हो गया था मुझे, इसको लग रहा था इसमें तो इंजन ऑयल वगैरह चेंज करवा ही दिया जाए। इसका इंजन ऑयल हो गया यार, 1 साल हो गया, बट चला 3,000 चला 3,000 की वजह से वगैरह पूरा हो गया।
फाइनली गाइज अभी ना इंजन ऑयल चेंज हुआ है, इंजन फिल्टर चेंज हुआ है और एयर फिल्टर, ये सब सारी चीज़ें चेंज हुई है इस गाड़ी में। अब चलने में मस्त लग रहा है गाड़ी भाई। और इसमें जो इंजन ऑयल पड़ा है ना वो रॉयल इनफील्ड का ही पड़ा है, वही मैं हमेशा से डलवाता आ रहा हूँ, इसमें तो वही डलवा दिया। यहाँ अपना भाई लोग खड़ा है शूट वूट करके। क्या शूट वूट हो गया है? अभी तक खड़ा है इतना देर से। तो चलो भाई, अभी इन लोगों को यहाँ कंटेंट नहीं मिला तो मैं सोचा कि भाई ग्राउंड भी आ जाए। आई लव ग्राउंड। लोग देखते हैं अपना कंटेंट वगैरह कहाँ शूट करते हैं। तो तब तक मैं अपने भांजी से मिल के आ जाऊँगा। अपने भांजी से मिलने गया था, भांजी से भी मिल लिया और अब चलेंगे सीधा घर की तरफ। हर जगह अभी रूल्स एंड रेगुलेशन पूरा टाइट है क्योंकि आचार संहिता लागू हो चुका है। काफ़ी हैवी ट्रैफिक है यार, सिंगल लेन में ना हमेशा ट्रैफिक ही मिलता है। ओहो ये जगह भाई, ये गाड़ी का भाई स्मोक देखो कितना ज़्यादा है भाई, इतना पॉल्यूशन। एक तो ऐसे ही बेगूसराय में, ये बेगूसराय है भैया, यहाँ कुछ भी पॉसिबल है। और यहाँ राइडर को देखते ही ना अगले वाले भैया का जोश आ गया, सामने वाले भैया का जोश आ गया पूरा राइडर को देखते हुए। और एक और गाड़ी यहाँ पे पॉल्यूशन फैलाते हुए। भाई मत भगाओ, ज़्यादा मत भगाओ, ज़्यादा मत भगाओ, इंजन नहीं तो सीज कर जाएगी। भाई एकदम पैशन प्रो वाला पूरा जोश में आ गया, उसकी इंजन नहीं सीज कर जाएगी, उसको पता नहीं है भाई, बुलेट को पछाड़ दे रही है भाई। मैं पहले ना जाने देता हूँ, आगे जाने देता हूँ आगे। और ये पता नहीं अभी तक चार्ज ही हो रही है बैटरी अपनी, कल से ही भाई चार्ज हो रही है, कल से ही। मगर जो भी कहा भाई गाड़ी मक्खन चल रही है, गाड़ी एक नंबर एकदम पूरा बातचीत चल रही है भाई। ब्लॉग काफ़ी लंबा हो जाएगा, ब्लॉग कुछ करते हैं यहीं पे, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, सी या।